कफ सिरप मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री का मालिक गिरफ्तार हुआ है। मध्य प्रदेश एसआईटी ने रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया। कोल्ड्रिफ्ट का मालिक है रंगनाथन गोविंदन। चेन्नई के अशोक नगर पुलिस की मदद से ये गिरफ्तारी हुई है। ये बड़ी खबर सामने आ रही है। देश भर में जिस तरह से कफ सिरप पीने के बाद कई मामले सामने आए, कई बच्चों की मौत हो गई, ऐसे में बड़ा एक्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है। चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री का मालिक गिरफ्तार हुआ है। मध्य प्रदेश एसआईटी ने रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया है। तो कोल्ड्रिफ्ट का मालिक है रंगनाथन गोविंदन। चेन्नई के अशोक नगर पुलिस की मदद से इसकी गिरफ्तारी हुई है। ये बड़ी खबर, रंगनाथन गोविंदन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। मध्य प्रदेश की एसआईटी ने रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया। कोल्ड्रिफ्ट का मालिक है रंगनाथन गोविंदन, जिसने ये जहरीला सिरप बनाया था और ऐसे में अब इसकी गिरफ्तारी हुई है। मध्य प्रदेश एसआईटी ने रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया है। तो चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री का मालिक गिरफ्तार, मध्य प्रदेश एसआईटी ने रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया है। कोल्ड्रिफ्ट का मालिक ये बताया जा रहा है। चेन्नई के अशोक नगर पुलिस की मदद से ये गिरफ्तारी हुई है। और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे एमपीसीजी स्टेट हेड मुक्ता पाठक से। मुक्ता, फिलहाल जिस तरह से गिरफ्तारी हुई है, क्या कुछ जानकारी मिल रही है इस गिरफ्तारी को लेकर? जी बिल्कुल, देखिए कल देर रात की ये घटना है जब मध्य प्रदेश की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और अगर हम इसकी बात करें तो जो है इसके कफ सिरप के मालिक पे जो है 20,000 का इनाम भी था, वो फरार चल रहा था, लेकिन वहां चेन्नई की पुलिस से इसको गिरफ्तार किया गया है। जी बिल्कुल मुक्ता, और कितने लंबे समय से इसको पुलिस ढूंढ रही थी, क्योंकि ये काफी बड़ा मामला हो चुका है कोल्ड्रिफ्ट सिरप पीने से जिस तरह से कई बच्चों की मौत हो गई है। ऐसे में कितने समय से पुलिस इसे ढूंढ रही थी और कब से कोल्ड्रिफ्ट सिरप बन रहा था? देखिए, एसआईटी गठित की गई थी छिंदवाड़ा में जो है मध्य प्रदेश पुलिस के बाद जिस तरह से ये कफ सिरप की घटना पूरी हो रही थी, उसके बाद एक एसआईटी टीम का गठन हुआ था जो कि तमिलनाडु में जाके इस पूरे मामले की जांच कर रही थी। क्योंकि लगातार हम देख रहे थे जिस तरह से बच्चों की मौत लगातार हो रही थी और जो केमिकल की मात्रा है वो बहुत ज्यादा मात्रा में पाई गई थी इस कफ सिरप की अगर हम बात करें तो, जहां पे जो केमिकल की मात्रा 0.1% हुआ था वो 48% से ज्यादा पाई गई थी। यानी कि बहुत साफ था कि केमिकल्स का इस्तेमाल किया गया है और उसके कारण जो है लगातार बच्चों की मौत हो रही थी छिंदवाड़ा में, जिससे जो है पूरा ये मामला जो है ये इतना तूल पकड़ लिया। उसके बाद एसआईटी टीम का गठन हुआ, एसआईटी की टीम वहां पहुंची थी और जो हालात वहां पे देखे थे कि जिस तरह से ये कफ सिरप का निर्माण हो रहा था कि वहां पे बेसिक जो कंडीशंस हैं वो भी नहीं थे, तो उसके बाद जो है ये मालिक को गिरफ्तार किया गया। अब उसको जो है एसआईटी की टीम और मध्य प्रदेश की पुलिस है वो लेकर आएगी। कब लेकर आती है और क्या उससे पूछताछ, क्योंकि कोई अज्ञात स्थान पे उससे पूछताछ हो रही है। उसको गिरफ्तार तो कर लिया गया है वहां की पुलिस से, लेकिन अब जो है पूछताछ जारी है। जी बिल्कुल मुक्ता, और लेकिन यहाँ पर सवाल ये उठ रहा है, जिस केमिकल को, जिस तरह से दवाई को बनाया जा रहा था और जो मात्रा 0.1% होनी चाहिए थी वो 48% थी, वजह इसके पीछे की क्या बताई जा रही है? क्यों इतनी मात्रा में ये जो केमिकल है वो इस्तेमाल किया जा रहा था? देखिए, ये सारा कुछ जो है अब तो जो एक जांच का विषय है। और जाहिर तौर पे देखिए, ये कफ सिरप जो बनाने का जो है और जिस तरह से वो बनाया जा रहा था, जिस कंडीशंस में वहां पे बनाया जा रहा था, जो एक फैक्ट्री जहां पे बनाया जा रहा था, जहां पे बेसिक सुविधाएं नहीं थी, पानी नहीं था और बहुत सारी बेसिक चीजों नहीं थी, और उसके बीच में इस तरह की दवाई बनाई जा रही थी। जाहिर तौर पे जो बात समझ आ रही है कि बिजनेस पर्पस था कि जो पैसे इसमें मिलेंगे, अगर आप इतने भारी मात्रा में केमिकल मिला रहे हैं, यानी कि आप पैसे के लिए ये सब कर रहे हैं और आपके लिए जो है मरीज का सही होना, और वो बिल्कुल मायने नहीं बिल्कुल मुक्ता, मरीज का सही होना मायने नहीं रखता था और इससे कहीं ना कहीं लाभ कमाने की कोशिश की जा रही थी फैक्ट्री मालिक के द्वारा, जिस तरह से ये सिरप बनाया जा रहा था और रिकमेंड करने के लिए भी डॉक्टर्स को पैसे दिए जा रहे थे। धन्यवाद आपका इस पूरी जानकारी के लिए।